सुबह से कुछ नहीं खाया, यही खाने के लिए निकालना है। तो ड्राइवर साहब किसके लिए प्लेट लगा रहे हैं? ये आपके लिए लगा रहे हैं और मैं अपने लिए लगा रहा हूँ। अपने लिए भी लगा रहे हैं? हाँ, अच्छा, तो क्या बना है मटन के साथ और क्या बना है? चावल बनाए। वैसे मटन काफ़ी बढ़िया लग रहा है देखने में। हाँ जी, कैसे बना है इस मटन को? एक ही मसाला की वजह से बना है सर। सिर्फ एक मसाला की वजह एक से? मसाला। तो इसे सुगंध उगंध जो काफ़ी बढ़िया आ रहा है। जी तो सुबह से कुछ खाए कि नहीं ड्राइवर ना, साहब? सुबह से कुछ नहीं खाया, यही खाने के लिए निकालना है। तो इधर जो है हम लोग का प्लेट लगाया जा रहा है। तो इधर जो है मेरा भी प्लेट लग गया है, भैया अपने लिए भी प्लेट लगा रहे हैं। तो खा के मज़ा आ जाएगा ड्राइवर साहब? एकदम मज़ा आ जाएगा, एकदम भरपूर मज़ा आएगा। पक्का? पक्का।